हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सब लोग। तो आज मैं बात करूँगा थॉमसन टीवी की। तो ये मैंने कल ही इंस्टॉल करवाया है। ठीक है, इंस्टॉलेशन भी हुई नहीं है जो टाइम बोला था फ्लिपकार्ट ने उस टाइम पे, तो मैंने खुद से ही करवा लिया। 43 इंच फुल HD टीवी ये मैंने परचेज़ किया है अभी दशहरा सेल में। अभी प्रॉब्लम मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, गैप दिख रहा है आप लोगों को। फिनिशिंग एकदम वाहियात है, बकवास फिनिशिंग है इस टीवी की। इतना गैप है, मिट्टी धूल कचरा आराम से इसके अंदर जा सकता है। और यहाँ पे ये देखिए, ऐसा नहीं है कि ये कॉर्नर में ही है, ये पूरा ऊपर तक आप देख सकते हो। ये देखिए, अब ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, ये क्या है मुझे नहीं पता है। और ये सिर्फ ये साइड नहीं है, ऊपर भी है। आप देखिए, ये देखिए ऊपर की साइड से भी सेम प्रॉब्लम है। आप गैप देख सकते हो, ये इतना गैप है इसके अंदर। और यहाँ भी सेम, ये देखिए, ये इसका बॉर्डर है, ये इसकी LED है, और ये बीच में गैप है। ज़्यादा भी नहीं तो ये कम से कम 1 से 2 सेंटी का तो आराम से हो गए। और नीचे की तरफ आप देखोगे तो ये फिनिशिंग होनी चाहिए टीवी की, देख रहे हैं। और इस तरफ प्रॉपर फिनिशिंग है, ये देखिए इस तरफ जैसे है वैसे ही उस तरफ होना चाहिए था, प्रॉपर एकदम प्लास्टिक से चिपका हुआ पूरा। ठीक है, ये देखिए ये फिनिशिंग होनी चाहिए थी, पर सिर्फ ये एक साइड राइट साइड और बॉटम में ही आपको मिलती है। बाकी टॉप में ये देखिए, ये गैप है, आपको साफ दिख रहा होगा ये गैप। ये देखिए, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, राइट में जो फिनिशिंग है एंड टॉप में जो फिनिशिंग है, ये पूरा। ये देखिए, ओके। दूसरी चीज़, इस टीवी की साउंड क्वालिटी एकदम बकवास है इन टर्म्स ऑफ म्यूज़िक एंड मूवी। क्लैरिटी अच्छी है, मैं कंप्लेन नहीं कर रहा हूँ इस प्राइस पॉइंट पे, बट वैसे क्लैरिटी अच्छी है। अगर आप सीरियल वगैरह देखते हो तो आवाज़ एकदम साफ़ है, कुछ वैसे नहीं है। बट म्यूज़िक के लिए मतलब नॉर्मल साउंड भी नहीं है, एकदम जैसे चाइनीज़, ये चाइनीज़ टीवी है एक्चुअली। अगर आप सोचेंगे कि बहुत बढ़िया ब्रांड है तो ये कोई, मुझे नहीं लगता ये ब्रांड जिस तरह की इसकी साउंड क्वालिटी। क्योंकि मेरे पास एक VU का टीवी है जो मैंने 4 साल पहले ख़रीदा था, उसका साउंड इससे 5 टाइम बेटर होगा मेरे ख्याल से, 5 टाइम्स बेटर देन दिस टीवी। तो अगर आप ये टीवी ख़रीदने का सोच रहे हैं तो मैंने सोचा कि मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ। हो सकता है ये कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो, मैं ये नहीं कर रहा हूँ, ये कंपनी सारे टीवी ऐसे होंगे। अब मैंने आज टेक्नीशियन को बुलाया है, आ जाएगा और फिर देखते हैं रिप्लेसमेंट में डालते हैं। उसके बाद नया टीवी अगर ये डिलीवर होता है तो मैं आपके साथ एक और वीडियो शेयर करूँगा जिसमें अगर ये प्रॉब्लम है तो फिर ये सारे टीवीज़ में है, अगर ये नहीं है तो हो सकता है ये पर्टिकुलर इस प्रोडक्ट के अंदर प्रॉब्लम हो। ठीक है, चलिए। अगर आपको और जानकारी चाहिए इस टीवी के बारे में तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। कास्टिंग में मुझे दिक्कत हुई है, कास्टिंग इतनी स्मूथ नहीं है। और साउंड का मैंने आपको बता ही दिया, क्लैरिटी बहुत अच्छी है, नो डाउट, बहुत साफ़ सुथरी क्लैरिटी है, एकदम बढ़िया। 3 साल की मैंने इसकी प्रोटेक्शन प्लान लिया है फ्लिपकार्ट से। ठीक है, और अभी मैंने एक्सप्लोर नहीं किया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आपको क्या जानना है इस टीवी के बारे में, तो मैं उससे रिलेटेड वीडियो आपको बना के शेयर कर दूँगा। बट ये सबसे बड़ा कंसर्न मुझे लगा कि यार आपका टीवी का डिस्प्ले का ही इतना बड़ा इशू है कि आज तो ये चलो ठीक है, बट कल को प्रॉब्लम कर सकता है। और ये करेगा, इसमें डस्ट जमा होगी धीरे धीरे, पानी अगर थोड़ा गया तो पूरा ख़राब हो जाएगा। इसमें ये यहाँ से आपको चिप जैसा भी कुछ दिखेगा हल्का सा, अगर मैं आपको कोशिश करूँ दिखाने की तो यहाँ पे कुछ है पिन जैसा मुझे दिखाई देता है जो कैमरा में नहीं आ रहा है एक्चुअली। तो आज नहीं तो कल प्रॉब्लमेटिक है ये, तो मुझे बेटर ऐसा है कि इसको चेंज करवा लेना चाहिए। ठीक है, चलिए, बड़ी बने रही वीडियो के साथ और चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और इससे रिलेटेड वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा। ठीक है, चलिए, बाय बाय।